आज हमने लगाई मिर्च। तो ये हमने मिर्च की पनीरी दे रखी थी, तो इसमें से मैं मिर्च लेके जा रही हूँ खेत को। कुछ हमने खेत में लगा दी थी इससे पहले, जहाँ पर मिर्च नहीं लगी है वहाँ पर हमें मिर्च लगानी है ये वाली। तो मैं इसमें से कुछ मिर्च लेके चल देती हूँ खेतों की ओर। मम्मी लगी थी पौधे की इर्द गिर्द से घास को हटाने, और इतनी सारी मिर्च हमने लगाई है। तो जहाँ जहाँ पे मिर्च का पौधा नहीं लगा था तो मैं वहाँ पे मिर्च का पौधा लगाने लग गई थी, जो मैंने अभी लाया था। तो इसी के साथ मैंने बहुत सारे पौधे लगा लिए ऐसे। वैसे आजकल तो ये काम सभी घरों में हो रहा है। क्या आप लोगों के घर में भी ये काम चला है? इस तरह से हमने और भी पौधे लगाए थे, करेले, तोरी, लौकी इत्यादि, और भी बहुत सारे हैं। तो अब मैं इन सभी मिर्चों को लगाने के बाद इसमें लग गई थी पानी देने, ताकि ये सूखे ना दिन को। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।